Bande Guru Padadandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhu Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda Nanda Nang Bande Radhika Charanodayam Gopi Jano Samayuktam Bindavanam Manohara Vancha Kalpataru Ashaki Pasindu Bevacha Patitanam Pavanem Bhavishnabhibhyo Namo Namaha Mukam Karoti Vaja Lang Pangum Lang Hetigiram Yatki Patamahang Bandi Paramananda Madhava Brindavi Tulsidhi Bhai Piyavi Kesava Sacha Shna Bhakti Padhe Devi Sattva Vattvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Naram Chaiva Narottama Devim Saraswati Vyasam Tato Jayo Mudire Sankirtane Krishna Kathopadesh Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Baranyo Dhayam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tithas Padam Siva Virinchinutam Saranyam Vitatiham Panutapal Bhavadipotam Bande Mahapurushate Charanarvindam Yat Pada Pallavana Kachandamani Chatai Vishwarajita Kimapigapavadushva Darsh Purnanuragara Sasagara Saramurti Saradhikamai Kadakibam Karush Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavinda Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhaktavinda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. Ajanulambita bhujau kanuka badato Sankirtanai kapitaro kamala yutaksho Vishambaru dijavaru jugadharma palo Bande Yagat Priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Hare Namami Gange Tava Pada Pankajam Sura Surair Bandito Dibbarupam Bhuktin Cha Muktin Cha Dada Sinitam Bhavanurupena Sada Naranam Ganga taranga ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayano priyamananga madapaharam Varanasi purapati bhajavishanatham Vagisha jusha vadane Lakshmi Yasya Chavakshashi Yasyas Dehide Zambi Tvam Nishingamaham Bhaji
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Devarshi Bhutatmani Nam Pitrinam Nakinkaranayam Hrinicharajana Sarvatmanaya Saranam Saranam Gato Mukundam Parihitta Kartam Devarsi Bhutatmani Nam Pitrinam Nakinkaranayam Hrinicharajana Sarvatmanaya Saranam Saranam Gato Mukundam Parihitta Kartam. Gauriya Goshtipati Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guru Ji ne bataye Bhagavat Seva chhodkar Vastavik Kalyan Sambhav nahi. Gauriya Goshtipati Srisila Bhakti Siddhanta Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Ji जगत गुरु जी ने बताए भगवत सेवा छोड़कर कल्याण का वास्तव रास्ता है ही नहीं, बिल्कुल नहीं। कृष्ण विमुख होकर जीव परमात्मा का विचार अगर करने जाए, कृष्ण सेवा विमुख, भगवत सेवा विमुख होकर जी परमात्मा का विचार लेके अगर आगे चले तो जोग मार्ग अवलंबन करता है, और कोई कोई ब्रह्म विचार करते करते निर्विशेष ज्ञान मार्ग पर, ज्ञान मार्ग के रास्ते पर दौड़ लगाता है। ऐसा ही दुनिया का हाल है, बाकी आदमी सब माया में उलझे हुए हैं, इसी कोई अपना मंगल मानता है। मंगल क्या है, अमंगल क्या है, इसका स्वरूप इन लोगों को बिल्कुल पता ही है नहीं। इसीलिए वास्तव मंगल होना संभव होता नहीं। लेकिन भगवत सेवा साक्षात भगवान को दे सकता है। भगवत सेवा साक्षात भगवान को दे सकता है, जो भगवान अपने आप को देता है। स्वयं अपने आप को दे देता है, सेवा के द्वारा वशभूत होकर स्वयं अपने आप को दे देता है। महाप्रभु जी ने अपना लीला बहुत बार कहे, बहुत बार भक्त लोगों के साथ ऐसा बोला, जे हम तो तुम्हारा है, तुम हमको खरीद लिया है, अब तो जहां जी चाहे बेचो। ये एक प्रेम की बातें हैं। भगवत सेवा इतना बड़ा चीज है, और भगवत सेवा का अंदर ही भक्त सेवा आ जाता है, अगर एक तब तो समझो तो, क्योंकि भक्त सेवा छोड़कर तो भगवान मिलता नहीं। और अद्वैज्ञान तत्व तो विचार करने जाए तो भगवान का नाम धाम परिकर वैशिष्ट्य भक्त आदि सब सब एक साथ आ जाता है, एक तत्व तो बन जाता है भगवत अद्वैज्ञान तत्व तो का अंदर। भगवत सेवा व्यतीत तो छोड़कर आत्मकल्याण का कोई रास्ता ही है नहीं। चारों किस्म का मुक्ति लेकर व्यस्त है, सालक को साजुज्यो स्वरूप को साष्ट ऐसा करके सब लेके व्यस्त है। सब अपना प्रॉफिट एंड लॉस के अकाउंट, मोर और लेस। भगवान नित्य सेव्य वस्तु है, भगवान
भगवान से कुछ मांगना उचित नहीं है। भगवान स्वयं सेव्य वस्तु है और भक्तों का क्या चाहिए नहीं चाहिए सो पता है 100%। कोई भगवान को चाहता नहीं, भगवान को कोई चाहता नहीं, कसम से बोल नहीं सकता। भगवान को कोई नहीं चाहता, भगवान से चाहता है, भगवान को चाहता नहीं, भगवान से कुछ चाहता है। हमको ये दो वो दो मालामाल कर दो हमको, इसीलिए बेचैनी बने रहते, कभी भी शांति नहीं। साधु सेवा करो, भगवान सेवा करो, जो भी करो निस्वार्थ रूप में करे तो भगवान का जो संपत्ति है गुप्त संपत्ति प्रेम, ये लाभ हो सकता आगे चल के। भगवत कथा में रुचि अगर नहीं है, भगवत कथा श्रवण में रुचि का अगर अभाव हो जाए तो उसमें दूसरे सारे दुनिया भर की संसार की कथा में रुचि आ जाता है। और भगवत कथा साक्षात, भगवत कथा साक्षात ये भगवान में रुचि देता है, भगवान का सेवा में रुचि देता है। अगर ऐसे करके खेल खेल में अगर जिंदगी गंवा दिया, अगर ऐसा करके खेल खेल में अगर जिंदगी पूरा गंवा दिया, वो किसी को दोष देना नहीं है, किसको दोष देना है। भगवान हमारा हथेली में पूरा अमृत रख दिया, हम लात लगाना चाहते हैं भागो, तो भगवान क्या कर सकता। संत महात्मा का रूप में, गुरु जी का रूप में भगवान आके कितना प्यार वितरण करता है, कितना प्यार, करोड़ों पिता माता ये दे नहीं सकता। जो संतों का सामने, गुरु वैष्णव के सामने आने से ही दिल खिल जाता, क्यों होता है ऐसा। न तो रसगुल्ला बट रहा है, न तो कोई मिठाई कुछ नहीं बट रहा है, लेकिन आने के साथ साथ दिल खिल जाता है, क्या कारण है। इसका बारे में बामनदेव जी महाराज का आविर्भाव तिथि में 3 कथा हुआ ठाकुर जी का कृपा से, और इसमें थोड़ा बहुत चर्चा हुआ कि रूप गोस्वामी पाद जी का रसामृत सिंधु में रूप गोस्वामी जी की बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सारे इंपॉर्टेंट सभी बात है, लेकिन ये बड़ा चमत्कार बात है। ये साधुगुरु वैष्णव का बारे में प्रणनम सर्वजगताम, न जाने क्या चीज है गुरु वैष्णव के पास। निर्मत्सर कोई व्यक्ति आने का साथ साथ उसका दिल खिल जाता, मत्सर होता रहने से तो छोड़ो, ये तो हम, क्योंकि ये तमाम दुनिया को अपाहित कर सकता है, कैन गेट हॉस्पिटैलिटी, चाहे कुछ ना हो, एक पैसा भी ना हो, फिर भी सामने आने से लगता है कि मानो कि क्या कुछ नहीं पाया, सब कुछ मिल गया। भगवान गुरु विष्णु भेज दिया है, अगर हमारा तकदीर अच्छा है तो गुरु विष्णु का संग करते करते, कृपा प्राप्त करते करते मरने का पहले ही जीवन मुक्त अवस्था को प्राप्त करना चाहिए। विशेष ध्यान दे इस बात कर, प्रभुपाद जी का कहना है जे शरीर छोड़ने का पहले, मरने का पहले अगर जीवन मुक्त अवस्था नहीं लाभ किया है तो आई एम गोइंग टू टेक द रिस्क ऑफ टेकिंग सेकेंड बर्थ, सेकेंड बर्थ मीन नेक्स्ट बर्थ, इन्फिनिटी बर्थ एंड डेथ चल रहा है। जीवन मुक्त अवस्था मतलब प्रकृति के इन्फ्लुएंस का परे है, हरिकथा सुनते गुनते गुरुदेव का सेवा करते करते गुरुमय हो जाना,
जीवन मुक्त अवस्था, उसमें कोई बंधन नहीं टिकता। प्रभुपाद कह रहे हैं कि अगर ये शरीर छोड़ने का पहले अर्थात मरण का पहले अगर जीवन मुक्त अवस्था को प्राप्त नहीं कर ले तो फिर जन्म जन्मांतर का सवाल आ जाता है। ये सब विपत्ति से परित्राण पाने का इच्छा भी पैदा नहीं होता, यही माया देवी का प्रसाद है। माया देवी का ये सबसे बड़ा प्रसाद है कि ये सब विपत्तियों से असुविधा से परित्राण लाभ करने का एक तो पॉजिटिव इच्छा अंदर से इच्छा भी नहीं पैदा होता, ये बड़ा चमत्कार है, माया देवी का प्रसाद है, बिना मांगे मिल जाता है। जगन्नाथ का प्रसाद तो मांगना पड़ता है, दो प्रसाद दो प्रसाद दो, शंकर जी ब्रह्मा सारे आके भिखारी का महाभिक जगन्नाथ मंदिर प्रभु प्रसाद दे दो थोड़ा। जगन्नाथ का प्रसाद मिलना बहुत मुश्किल है और माया का प्रसाद बिना मांगे मिल जाता, मैं दे दूं, आ जा। माया देवी कह ले, माया देवी कहती है कि आ जा मेरा पास, मैं दे दूं, बड़ा सुंदर प्रसाद, खाने से जहर से भर जाता है मन प्राण सब कुछ, कितना आनंद है। असत्संग रहने से नोइंगली अनोइंगली काली सस विषय में थोड़ा चर्चा करेंगे, असत्संग रहने से हरिमुख रहने से ये जगत से जाने का भी इच्छा नहीं होता, ये जगत से छुटकारा मिलने का भी इच्छा नहीं पैदा होता। जबकि शास्त्र में बोला असत्संग होता है कि वैष्णवाचार, सबसे बड़ा विपत्ति असत्संग है, नोइंगली अनोइंगली, काल चर्चा करेंगे शुरुआत में। यदि वह किसी का अंदर में थोड़ा बहुत ये इच्छा आया, चलो फिर भी आत्म सुख का इच्छा से ही ये पैदा होता है, समझा, थोड़ा बहुत आत्म सुख इच्छा का कंटेमिनेशन आ जाता है। और भगवत सेवा जो है ये आत्म सुख इच्छा नहीं है, इसमें गलती कर देता आदमी, इतना ब्रह्मचारी इतना सन्यासी इतना आचार्य बना है, इसी बात पर ध्यान नहीं दे तो तमाम बेकार है, सारे बेकार है। भगवत सेवा का नाम पर अगर आत्म सुखेच्छा हमको थोड़ा प्रतिष्ठा मिल जाए तब हम कथा बोलेंगे, अरे यहाँ तो ज्यादा भीड़ भड़ाक का नहीं है यहाँ क्या कथा बोलेगा ना, हम नहीं नहीं नहीं, ये है आत्म सुखेच्छा। भगवत सेवा ये आत्म सुखेच्छा नहीं है, आत्म सुखानुसंधान कभी भगवत सेवा हो नहीं सकता, इसमें कंटेमिनेशन आ जाता। आत्म सुखेच्छा का अनुसंधान जो है ये अपसार्थपरता है, प्रभुपाद जी ने बताया ये अपसार्थपरता, भुभुक्षु और मुमुक्षु ये दोनों ही आत्म सुखानुसंधानी, दोनों ही आत्म सुखानुसंधानी, इसीलिए भगवान ये भोगी संप्रदाय या त्यागी संप्रदाय ये दोनों को एक को भी भगवान सहायता करना नहीं चाहता, क्या सहायता करे बेकार। इसीलिए भोगी या तो त्यागी मुमुक्षु, भुभुक्षु मुमुक्षु यो दोनों किस्म का है ना, ये संप्रदाय को भगवान सहायता करना नहीं चाहता, ये अपना कोशिश से आगे बढ़ता है, तमाम दुनिया का प्रतिष्ठा लेना चाहता, हमने हिमालय में बर्फ में भजन किया तपस्या किया, गुफा में बाबा दो 200 साल तपस्या किया, वो आदमी कुत्ता बिल्ली का माफिक दौड़ता है, हैं? ऐसा ही है, हालत बिगड़ गया,
भगवान ये दोनों संप्रदाय के एक साथ भी कोऑपरेशन नहीं करना चाहते स्वयं। विमुख मोहिनी माया देवी हर वक्त ये लोगों सहायता करते, नहीं तो बोलो 200 साल निर्जन भजन करने का बाद कैसे प्रतिष्ठा का इच्छा होता है। अगर कोई अनुभव हुआ हो तो वृंदावन में हुआ था, नाम नहीं करेंगे, साधु का निंदा करना इच्छा नहीं। एक बाबा बहुत साल तक तपस्या किए थे, बा वृंदावन में अभी बूढ़ा उम्र में एकदम बुढ़ापा, स्वयं प्रधानमंत्री भी गए, ये हमारा ये अभी का प्रधान पहले का वो भी गया बाबा का कृपा लेने। फॉलो क्या बोला, ऐसा हालत है, सब चाहता है कि साधु गुरु वैष्णव का कृपा लेके अपना झोली भर दे, यही तो सुविधा है ना। क्या भगवत प्रेम प्रेम में क्या होगा, ये सब जो देखा नहीं जाता समझा नहीं जाता है तो क्या होगा बेकार। विमुख मोहिनी माया देवी ये लोगों को सहायता करने के लिए हर वक्त व्यस्त रहती है। और जो व्यक्ति भगवत चरण में सर्वांत करण में शरणागत हो जाता प्रपन्न और भगवान का ही सुखानुसंध्यान में लग जाते हर वक्त, मायाधीश भगवान उन्हीं को ही सहायता करता है। मायाधीश भगवान उन्हीं को ही सहायता करता है, क्या करें। ऐसा हालत है, भगवान का सेवा प्राप्ति करने के लिए वास्तव सदगुरु अर्थात भक्ति मार्ग का जो गुरु है, किसी माँ भागवत का चरण का सेवा जरूरी है, क्योंकि भगवत सेवा डायरेक्ट प्राप्त नहीं हो सकता। गुरुदेव आत्मा होकर निष्कपट भाव के द्वारा सेवा करते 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 मुक्त हो जाता है। वो मुक्त का अर्थ ये नहीं है कि सिर्फ प्रकृति का प्रभाव से मुक्त, मुक्त मतलब सारी चीज से। जोगी भी तो प्रकृति का प्रभाव से मुक्त हो जाता है, फिर भी फिर गिर जाता है, तो इतना सामान्य अर्थ हम नहीं बोल रहा है। गुरुदेव आत्मा सदगुरु का सेवा करते करते निष्कपट भाव के द्वारा प्रभुपाद कह रहे हैं कि हम लोगों को ये छुटकारा, बंधन से छुटकारा मिलना चाहिए, और ये सेवा ही मुक्त कर देंगे और सेवा ही हमको भगवत प्रेम प्राप्त कर देंगे। आज जोगी का लिए जो मुक्त अवस्था वो इतना व्यापक अर्थों में नहीं लगाया जाता, इतना व्यापक अर्थों में नहीं लगाया जाता जोगी का, क्योंकि वो सामान्य है, कभी भी गिर सकता है। बहुत सारे उदाहरण हैं शास्त्र में, भागवत में भी है, जर भरत जी महाराज, भरत महाराज की हालत, और सारे बहुत सारे, और ऋषभ देव का पहले दो पीढ़ी पहले और भी है बहुत सारे, वो बहुत हंगामा हुआ, ये लोग भजन करने गए तो बहुत समस्या। तो गुरुदेव तात्मा होकर निष्कपट रूप से गुरु सेवा करते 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 मुक्त अवस्था में जाना चाहिए, मुक्त होना चाहिए, तभी शुद्ध सेवा हो पाता। क्योंकि बंधन अवस्था में गुरु वैष्णव जो सेवा करवाते हैं हमको, सेवा का सुयोग देता है, सेवा का जो चांस देता है, ये वास्तविक सेवा नहीं है, क्योंकि ये अभ्यास करते करते कभी पहुंच जाए, शुद्ध सेवा होना संभव नहीं। बद्ध अवस्था में मुक्त पुरुषों का सभा सेवा संभव नहीं। बद्ध अवस्था में कभी भी मुक्त पुरुषों का सेवा, भगवत सेवा संभव नहीं।
मुक्त होना जरूरी है, विशुद्ध होना जरूरी है, तभी शुद्ध सेवा लाभ होने का चांस है। क्योंकि मुक्त नहीं होने से सुष्टु सेवा होता नहीं। जब फ्लक्चुएटिंग कंडीशन रहता है, विश्वनाथ चक्रवर्ती बहुत सारे चीज बताया, लेकिन चर्चा करने का टाइम क्या, उत्साहमयी उत्साहमयी घनोतरला बुढ़ो विकल्पा नियम क्षमा, समझा, बहुत सारे उदाहरण दिए, एक एक करके चर्चा कर तो हंसी आ जाएगा। क्या बात है बद्ध जीव का, विश्वनाथ चक्रवर्ती बताए। और इसी अवस्था में कभी कभी अच्छा भी लगता है, कभी बूढ़ा भी लगता है, फ्लक्चुएटिंग कंडीशन। चंचल हृदय लेके, अशुद्ध हृदय लेके शुद्ध भगवत सेवा गुरु वैष्णव सेवा संभव नहीं। क्योंकि मुक्त नहीं होने से सुष्ट सेवा होना संभव होता नहीं। प्रभात अल्टीमेट उपदेश कर रहा है, प्रभुपाद का फाइनल उपदेश है ये, रूप गोस्वामी पाद का जैसा यही उपदेश है। गुरुवानुगत्व में हम लोगों को हर समय भगवान का पवित्र नाम का कीर्तन करना है, चाहे सेवा का टाइम में काय फुर्सत हो, हर वक्त नाम चलते रहे, नाम बंद ना हो जिह्वा में। गुरुवानुगत्व में हम लोगों को हर समय ऑल दी 24 आवर्स हरिनाम कीर्तन करना जरूरी। नाम भजन ही कृष्ण भजन है। प्रभुपाद कह रहे कि ये कथा जरूर याद रहना चाहिए कि नाम भजन में प्रतिष्ठा लाभ किए बिना कृष्ण भजन बेकार है। कुछ भी करो, नाम भजन ही कृष्ण भजन। ये बात, ये जो बातें हैं, हर वक्त याद रहना जरूरी है। प्रभुपाद कह रहे हैं श्री नाम प्रभु का सेवा का द्वारा ही सर्वसिद्धि सर्वसिद्धि अर्थात कृष्ण प्रेम लाभ हो सकता है। सर्वोच्च राज्य सर्व टॉप मोस्ट भजन राज्य का राधा गोविंद या गोविंद गौरंग महाप्रभु का गुप्त रहस्य सेवा का भजन राज्य का कथा नाम सेवा के द्वारा ही एकमात्र लाभ होने का चांस है, दूसरा कोई चारा है नहीं। ये बातें भूलने से जितना सारे असुविधा, ये बातें भूलने से जितना सारे असुविधा आ जाएगा। और ठाकुर जी का कृपा से भगवान श्री कृष्णो तमाम दुनिया में एक एक किस्म का अधिकारी है। अधिकार तो एक एक नहीं है, पहले भी बहुत बार कह चुके हैं, आपको शायद पता है। से अधिकारी जनिष्ठ सगुण परिकीर्तिता विपर्यस्त दोष, ये सब पता है भगवान ने कहा। जो भगवान ने अपना नाम का उपदेश किया, उसी भगवान ने, समझा, कृष्ण स्वरूप में ये उपदेश किया, गौरांग स्वरूप में बहुत सारे, और अपने आप समझने जाए तो समझ में नहीं आ रहा है, कंफ्यूजन आ जाता है। पहुंचा हुआ संत महात्मा प्रतिष्ठित वैष्णवों से आचरण में जो प्रतिष्ठित है, ये सब गुरु वैष्णव का मुखारविंद से सुनने से एक तो धक्का लग जाता है, एक तो मोर आ जाता है, जिंदगी का एक मोर आ जाता है। काल नहीं, काल मतलब पहले का दिन जो चर्चा हुआ था गीता का, तो उस समय में ये बात हुआ था। हम दो श्लोक पीछे चले गए थे क्योंकि याद दिलाने के लिए ये जरूरी है। युक्ताहार विहारस्व युक्त चेष्टस्व कर्मसु युक्त सपनावबोधस्व योग भवति दुःख। और पहले बोला था जो ज्यादा खाता है, जो बिल्कुल नहीं खाता है, जो ज्यादा सोता है, जो बिल्कुल नहीं सोता है, किसी के लिए योग संभव नहीं है, किसी के लिए होगा ही नहीं, वो फेलियर हो जाएगा।
या जुक्ताहार विहारस्य, जो बैलेंस करके चल रहा है जितना जरूरी है शरीर चलाने के लिए, युक्ता याद ध्यान देना, युक्त आहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्तो सपनावबोधस्य, जो परिमित आहार करता है, जो परिमित शयन करता है, विश्राम सब इसका लिए योग जो है ये भवति दुक्षहा। योग का ये मानी ही है, योग मतलब, योग मतलब टू गेट इन कनेक्शन विद सुप्रीम लॉर्ड्स, ये योग। और योगों का इनर मीनिंग करने जाओ तो योग किस लिए करता है, इसका कारण क्या है। योग एक ओपन टर्म है, इसमें ज्ञान योग, ध्यान योग, राजगुह योग, भक्ति योग, सारे योग कॉमन आ जाते हैं, लेकिन भक्ति योग सबसे टॉप मोस्ट है। इसीलिए भक्ति योग का स्थान दिया गया गीता का ऑलमोस्ट मिडिल में, 12वां नंबर जो अध्याय है, मानो कि भगवान भक्ति को गुप्त रूप से अपना दिल में छुपा के रखता है। अब बोला भी है, ये युधिष्ठिर महाराज जी को नारद जी कह रहे हैं कि भगवान पेमेंट देना चाहता है, क्योंकि सर्विस करने के बाद आदमी जो पेंशन होल्डर हो जाता ना, हमने सर्विस किया सरकार को 30-35 साल तक, तो उसमें क्या होता है, पेंशन होल्डर हो जाता है। तो हमारा अंदर में ऐसा ही भाव है कि भगवत सेवा किया, गुरु सेवा किया, क्यों ना अभी पेंशन होल्डर हो जाए। लेकिन भगवत सेवा ऐसा वस्तु नहीं है, भगवत सेवा ऐसा चीज है जितना करते चलोगे उतना ही आनंद भरते चलेगा, उसमें रिटायरमेंट पेंशन होल्डर होने का कोई इच्छा ही पैदा नहीं होता, ये सवाल ही नहीं है। लेकिन अक्सर हमारा दिल में मठ मंदिर सब जगह, अरे इतना साल से भाग्य ठीक ही है, इतना साल से भाग्य तो ठीक है, अभी पेंशन ले लो। और भगवान भी ऐसा चीट करना चाहता है, भगवान बोले ठीक है तुमने सेवा का पेमेंट ले लो मजदूरी ले लो, हैं, जे यथा मम प्रपद्यन्ते तां सथैव भजाम्यहम्, ऐसा बोल रहे। और युधिष्ठिर महाराज जी को नारद जी महाराज कह रहे हैं कि भगवान सब कुछ देना चाहता है लेकिन भक्ति नहीं देना चाहता है, ध्यान देना, यहां तक कि मुक्ति तक भी देना चाहता है, जड़ मुक्ति। मुक्ति का वास्तव अर्थ गौड़ियो दर्शन में मुक्तिर हित्वा, वास्तव जो मुक्ति का अर्थ है ये हम लगाना चाहते हैं, अभी अर्थ लगाओ, इसका नाम है कैसा है भागवत में है, मुक्तिर हित्वा अन्यथा रूपम, मुक्तिर हित्वा अन्यथा रूपम स्वरूपेण व्यवस्थित मुक्ति, मुक्तिर हित्वा अन्यथ रूपम स्वरूपेण व्यवस्थित मुक्ति, यही मुक्ति वास्तव। अर्थात जीवे स्वरूप है कृष्ण नित्य दास, अर्थात भगवत सेवा में प्रतिष्ठित हो जाए, यही वास्तविक मुक्ति। बाकी ये मुक्ति है भगवान सिर्फ एक खुला छोड़ देना चाहते हैं, तकलीफ का बाहर, कोई तकलीफ नहीं सताएगा, जैसे हीरोइन खाके ब्राउन शुगर खाके सो जाता बूंद हो जाओ, जाओ बहुत आनंद, स्नैक बाइट ले लो, एक एक स्नैक बाइट बहुत कीमती है, बहुत पॉइजनस स्नैक है, एक्वेरियम में है, एक होल है उस, और जीवा को आगे कर देता है ब्राउन शुगर खा के, एक एक स्नैक बाइट कितना हजारों हजारों रुपया। और पैसा वाला लोगों का शीशे का घर में जो रहता है, वो लोगों का लड़का जो है वो जाके वो स्नैक बाइट लेता है और सो जाता है 2 महीना के लिए, बस सो गया और कोई प्रॉब्लम नहीं, समझा। शीशे के घर में पत्थर दिल वाले रहते हैं, हैं, और ये लोग इसका बच्चा सो भी ऐसे ही होता है, क्या करें, हार्टलेस। और ये जो योग है ये ऐसा घटिया चीज नहीं है, लेकिन योग का जो माने हैं,
योग क्यों कर रहे हैं, बोले ये कष्ट का बाहर, ये योग में भगवान को सेवा करने का क्या है दिखाओ, क्या सेवा है, बस भगवान का यहां लिखा हुआ है जोगो भवती दुख, इसका लिए जोग भवती होता है दुखहा, दुखो दुखों को नाश करने वाले जोग होता है, बाकी आदमी के लिए नहीं, वो तो दुख में रहता ही है हर वक्त। जदा विनियतम चित्यम आत्मनेवावतिष्ठते निष्प्रिहो सर्व कामेभ्यो युक्तो इति उच्चते तदा। जब चित्त विशेष रूप से, जब चित्त वृत्ति विशेष रूप से निरुद्ध हो जाता है और आत्मा में ही अवस्थित हो जाता है, आत्मा में बाहर में नहीं, तभी योगी कामना शून्य अवस्था को प्राप्त करता है। और ईदृश योगी, ऐसा मापिक जो योगी पुरुष, वो योग सिद्धो बोल के विख्यात हो जाए, फेमस हो जाता है। ईदृश योगी, ऐसा मापिक जो योगी है वही योग सिद्धो बोल के फेमस हो जाता है वास्तविक। योगी का आहार विहार कर्म निद्रा जागरण सब परिमित, एकदम कैलकुलेटेड टू द पॉइंट, बैलेंस होना चाहिए। इसमें किसी भी जगह ऐसा लिखा नहीं है इसमें योगी को सारे कर्म को फेंकना है, कर्म त्याग का विधान नहीं है जी, गीता में भी नहीं है, किसी जगह नहीं है। किंतु मायावादी सन्यासी लोग कहते हैं कि कर्म बोल के कुछ बचता ही नहीं, सारे खत्म, सब एक ही कर्म है, और तो प्रणव जप करो, प्रणव को जप करते हो और कुछ कर्म बचता नहीं। अगर ये लोगों को प्रश्न किया जाए भगवान श्री कृष्ण क्या झूठा बोला, भगवान श्री कृष्ण स्वयं बोला युक्ताहार विहारस्य है, ये तो स्वयं बोला भगवान युक्ता आहार विहारस्य, तो युक्ता आहार मतलब खाना, और विहार का मतलब क्या है, विहार का मतलब स्वाभाविक स्वाभाविक क्रियाक्रम करते समय जो मूवमेंट है, यही तो विहार है। और भागवत में कई कई जगह ऐसा विहार का अर्थ भी लगा है, विहार का अर्थ जो है वो कर्दम ऋषि जो है ये बिहार किया किसका साथ, दीति का साथ, समझा, कश्यप मुनि बिहार किया, ये सो ये जो बिहार किया, ये जो बिहार करने का बात है, ये रमण करना वो भी मूवमेंट। तो ये जो बिहार का अर्थ लगाया, इतना गहरा में जाने का भी दरकार नहीं है, बिहार का अर्थ मतलब यूजुअल मूवमेंट, और बिना किसी काम डोलते रहता है उसका बारे में हम नहीं बताया। यह भगवान बोला युक्ता आहार बिहार, मतलब युक्त आहार करो बिहार भी जितना दरकार है वो मूवमेंट। तो ये अगर छोड़ दिया बिहार मतलब तो भ्रमण आमोद प्रमोद क्रिया, ये सब बहुत सारे अर्थ इसका अंदर में आ जाता है। तो एक योगी पुरुष का इसमें क्या प्रयोजन है, बिहार का बहुत बड़ा खुलासा किया जाए अर्थ, इसका कई सारे माने आता है, एक है भ्रमण आमद प्रमोद, भागवत में संस्कृत में आता है रमण करना, सारे बिहार आता है, जैसे बिहारी लाल जी की जय हो, वो बिहारी किस लिए, सिर्फ इसलिए तो नहीं है कि डोलते रहता है किसनों, रमन करते रहता है इसलिए बिहारी लाल, ये सारे अर्थ आ जाता है।
और ये सवाल आता है योगी का, इसमें क्या दरकार है? वस्तुतः आहार विहार निद्रा काय जितना भी क्रिया कर्म है सकल विषय मिताचारी रेगुलेटेड वेरी टू द पॉइंट होनी चाहिए। जो दरकार है शरीर का क्रियाकर्म चलाने के लिए जो जरूरी है उतना ही काफी, चंचलता बिल्कुल तो है ही नहीं योगी के अंदर। और ये सब क्रियाकर्म रेगुलेटेड वे में परिमित आहार विहार आदि नियमित रेगुलेटेड वे में संपन्न करने के बाद भी योगी किसी निर्दिष्ट समय परफेक्ट समय पे वो मन संयम के लिए योग अभ्यास ये जरूरी है। योग अभ्यास को बंद करना नहीं चाहिए, सारे करो और भी एक पर्टिकुलर समय निर्दिष्ट समय में परफेक्ट सिचुएशन में एक सॉलिटरी प्लेस में जाके निर्जन स्थान में मन संयम क्या ये योग अभ्यास ये इसका बारे में बताया ये यही। नहीं तो मायावादी का मापी का तो अर्थ लगा है कि हमारा सारे कर्म बेकार है। तो हम पहले का बहुत सब श्लोक हम दिखाएंगे, इसमें किसी जगह भगवान पूरा क्रियाकर्म को बंद करने के लिए कोई कुछ नहीं बताए। आपको खाना तो जरूरी है, आपको खाओगे सोओगे हैं और शौचाचार करोगे सब करोगे तो कहाँ भागोगे, ये तो रास्ता ही है नहीं। जो भी है अब इसका बात कैसे होता है क्या हालत होता है इसका बारे में अगला श्लोक में बताया। यथा दीपो निवातस्थो निंगते सोपमा स्मृतः, दिस काइंड ऑफ एग्जाम्पल इज जस्ट फिटिंग। कौन एग्जाम्पल? भले एक दीप जैसे एक दिया जले, एक दिया जला दिया ऐसा स्थान पे कोई बात कोई वायु हिलता ही नहीं होता बिल्कुल बिल्कुल एकदम, तो दीप क्या एकदम स्ट्रेट जलते रहे। जथा दीपो निवातस्थ हो, यहां बात नहीं है बात का चलाचल नहीं है, ऐसा तो वायु है ही है लेकिन संचालन नहीं है बिल्कुल परफेक्ट अवस्था। यथा दीपो निवातस्थो नेंगते सोपमा स्मृतः, ये जो सोपमा स्मृतः ये जो उदाहरण दिया ये उदाहरण परफेक्ट है। अजोगिनो यतो चित्तस्य जुंजतो जोगमात्मनः, निर्वात प्रदेश में स्थित दीपशिखा अर्थात दिया जलाया जाए तो उसका जो शिखा है जैसे निश्चंचल रूप से जलते रहते, आत्मविषयक योग अभ्यासकारी संयत चित्त योगी का अंतकरण भी ये उदाहरण के साथ समान है। सेम एक ही उदाहरण, एक आत्मविषयक योग अभ्यासकारी संयत चित्त योगी का अचंचल चित्तों का उदाहरण जो है ये ऐसे दिया जा सकता है, इसमें कोई गलती नहीं, भगवान स्वयं बताया। इसका बाद भगवान अगले श्लोक में बताया, जत्रोपुरमति चित्तम निरुध्यम जोग सेवया यत्रो चैवात्मनात्मनम पश्यन् आत्मनि तुष्यति। इस बात पर ध्यान देना चाहिए, यत्रो जिस अवस्था में ये योग सेवा निरुद्धम चित्तम योग अभ्यास के द्वारा चित्त निरुद्ध हो जाता है, निरुद्ध चित्त हो पाता है, उपरमते उपरत निष्क्रिय है और कई विषय में भागता नहीं, स्टैंड स्टिल उपरमते उपरत निष्क्रिय हो जाता है, हिलता नहीं फिक्स। अयत्रो
जिस अवस्था में आत्मना एवं आत्मा के द्वारा आत्मनि आत्मा में आत्मनम पश्यम आत्मा को ही देखते रहता है और इसी अवस्था में तुष्यति तुष्टिलाप करता है। इस अवस्था कंडीशन पहले दो श्लोकों में हमने दो एक श्लोकों में ये योगी का अवस्था कैसा है क्या हालत है इसका बारे में थोड़ा चर्चा करने का कोशिश की। तुष्यति अर्थात तुष्टिलाप करता है जिस अवस्था में योग अभ्यास के द्वारा निरुद्ध चित्त उपरत सर्ववित्ति शून्य चित्तों का जो वित्ति है वित्ति नहीं है दिखा जाता वित्ति विरुद्ध स्टैंड स्टिल अवस्था सर्ववित्त शून्य निष्क्रिय हो गया चित्तों का काम ही है किसी को खींचना। हमने बहुत दिन पहले भी चर्चा किया था अंतकरण का वृत्ति जो है ये फंक्शन का अलग अलग फंक्शन का अनुसार चार नाम दिया गया। ऐसे तो एक ही अंतकरण मन बुद्धि चित्तो अहंकार एक एक का अलग अलग करके हम बहुत पहले चर्चा करके दिखाए किसका काम क्या है कैसे बंधन में डालता है सारे हमने बताया था। चित्तो चपकता है कुछ देखे मैग्नेट का माफिक मन का काम है संकल्प विकल्प ये चाहिए नहीं चाहिए संकल्प विकल्पात्मक जो मन है ये बंधन का सबसे बड़ा सिम्टम और बुद्धि जो है डायरेक्टर है और निर्णय लेता है जो संकल्प विकल्प मन का काम है और बुद्धि जो है डायरेक्टर है ये चूज करता है ये चाहिए निश्चय कर लेता है उसका बाद ध्यान जमाता है हमको ये चाहिए धैतो विषयन पुंस संगस्तेषु उपजायते संजात संजात काम कामात क्रोधो विजायते क्रोधात भवति सन्मोह सन्मोहात स्थिति विभ्रम स्थिति विभ्रंशात बुद्धिनाशो बुद्धिनाशात पुनसं हुआ ना अपने आप हो जाता ऑटोमेटिक। ऐसा करके ए और मन बुद्धि चित्तों का बारे में बताया मन बुद्धि चित्त अहंकार अहंकार जो है इसमें मैं मेरा इसमें बंधन होता है ये फॉल्स ईगो है और पक्का बंधन जो है भगवान का साथ मेरा रिश्ता जो है ये बंधन है ये कभी भी इन्फिनिटी पीरियड में तोड़ा नहीं जाएगा वो नाते जो है भगवान का साथ भगवान का भक्तों का साथ जो नाते ये तोड़ा नहीं जाएगा। लेकिन माया का जो बंधन है ये तो तोड़ने का लायक है तोड़ लेकिन उतना इजी नहीं है नॉट सो इजी। इसीलिए भगवान ने बताया देखो बिल्कुल गुरु वैष्णव का कृपा के कृपा छोड़ के माया रे कोरिया जाए छरानो ना जाए साधु गुरु कृपा बिना ना देखी हो पाए ये संभव नहीं है बिल्कुल। बहुत सारे चर्चा है भागवत से प्रहलाद महाराज जी कहे ये है वो है बहुत सारे चर्चा करने का टाइम कहा तो यहां एक क्वेश्चन आता है महाराज जी यत्रो परमत चित्तम निरुद्धम जोगो सेवया ठीक है यत्रो चैवात्मनात्मनम पश्यन आत्मनि तुष्यति ये जो चैव आत्मना आत्मनम पश्यन आत्मनि तुष्यति ये जो आत्मा बार बार जो आत्मा का शब्द आया है आत्मना आत्मनम आत्मनि पश्यन ये इसका माने क्या ये तो समझा नहीं। आत्मना आत्मनम आत्मनि पश्यन इसका माने क्या है इसका माने है आत्मा के द्वारा आत्मा में आत्मा को दर्शन करना अभी भी समझा नहीं। आत्मा के द्वारा आत्मा में आत्मा को दर्शन करना आत्मदर्शन क्या चीज है अगर प्रश्न किया जाए तो ठीक है पहले ये जवाब चाहिए हमको आत्मदर्शन क्या है
आत्मदर्शन का मतलब तो ये नहीं कि हमारा शरीर को देख लो, हैं? तमाम शरीर का साथ जुड़ा हुआ रुपया पैसा जायदाद, तो ये तो मानी नहीं है। बोला हाँ ठीक है, आत्मदर्शन मतलब आत्मतत्व का अनुभूति, आत्मतत्व का अनुभूति मतलब आप देखा है जरूर, बिना देखे अनुभूति कैसे। आत्मदर्शन का माने हैं इस जगह में स्थल पे द्रोष्टा कौन है। आत्मदर्शन जो है, ये जो प्रश्न आता है, पहले हम क्वेश्चन करेंगे ये द्रोष्टा कौन है, दर्शन करने वाले कौन है, जो आत्मदर्शन किसका है, वो कौन है, कौन बंदा है, द्रोष्टा कौन है जो आत्मा को दर्शन कर। आत्मदर्शन तो ठीक है, ये प्रश्न आता है तो उत्तर है योगी पुरुष, जो योगी में जो योग लगा के रहता है भगवान का साथ। ठीक है, यहां तो योग का ज्ञान योग ध्यान योग कर्म योग है ना, कर्म योग ज्ञान योग ध्यान योग राजगो जो भक्ति जो सब योग पुरुष जो है। और योग योगी कौन है, योगी पुरुष तो है द्रोष्टा, ठीक है, लेकिन योगी कौन है, क्या ये स्थूल शरीर है, उसका जो रक्त मांस का बना है सूर्य हड्डी मांस जो है, ये योगी है क्या। योगी पुरुष तो उत्तर मिला, लेकिन योगी कौन है, योगी का देह इंद्रियो रक्त मांस एनो ये जो तमाम हड्डी मांस जो है, ये योगी है क्या। योगी कौन है, देहेंद्रियादि योगी नहीं है, उसका अंदर में जो जीवात्मा है वो आत्मा वही योगी है, वो तो आत्मा ही है। मतलब आत्मा का आंखें है क्या, मतलब तुम्हारा मापी आंखें नहीं है, ये आंखें फोड़ जाए तो अच्छा है, भला बुरा दिखने का इच्छा नहीं होगी, और फिर भी हो सकता अंदर में इच्छा जब तक दे तो तब तक बंधन है ही है। तो ये तमाम इंद्रियां और ये शरीर है, ये तो योगी नहीं, ये आत्मा ही, योगी का अंदर में जो आत्मा वही तो है। हाँ ठीक है, वस्तुतः आत्मा ही दृष्टा, आत्मा ही दृश्य, ये तभी अनुभव में उतर आएगा जब पूर्ण कृपा मिले गुरु वैष्णव का, तब कोई लड़का लड़की भला बूढ़ा दर्शन सारे गायब, सिर्फ आत्मदर्शन में नानात्व दर्शन डाइवर्सिफाइड टेस्टफुल दर्शन, डाइवर्सिफाइड टेस्टफुल जड़ दर्शन नहीं रह सकता। वस्तुतः आत्मा ही दृष्टा, आत्मा ही दृश्य, सो इसमें जो बताया आत्मा अपने को ही दर्शन करता है अपना अंदर में, तो ये माने आया, ये क्या माने आया, बोले आत्मना आत्मनम आत्मनि पश्यन्, आई बात समझ में, अपने आप में आत्मे को ही दर्शन करता है आत्मदर्शन। हर जगह आत्मा से भरपूर है, हर जगह है, तमाम दुनिया आत्मा के द्वारा परिपूर्ण है, काउंटलेस। इसीलिए भागवत में बताया आत्मावश्यो हैं इदम सर्वम यत्किंचित जगतम, ईशोपनिषद में सुना है ना, ईशावश्यम इदम सर्वम यत्किंचित जगतम जगत, और यही भागवत में है आत्मावश्यम इदम सर्वम यत्किंचित जगतम जगत, आत्मा के धारा एकदम परिपूर्ण है। वह आत्मा का गोती का बारे में आपको पता चलेगा, हैरान हो जाओगे, पागल हो जाओगे, मरने के बाद आत्मा कहाँ जाता है, कहाँ जाती है, आत्मा तो स्त्रीलिंग हो सकता है, शक्ति है ना, वो कहाँ कहाँ भटकते रहते, कहाँ जाता है, किससे किस कैसे जन्म लेता है, और कैसे कैसे पुरुषों का अभिधर में जाता है, शुक्र रूप में स्त्री का उधर में जाता है, उसमें फर्टिलाइजेशन होने का बाद कैसे कैसे क्या होता है, हैरान की बात। भगवान का साइंस जो है इतना हाई क्लास है,
देखो एक मस्किटो, एक मस्किटो है, इतना छोटा कीड़े मकोड़े है उसका अंदर में हार्ट कहाँ है, पैंक्रियास कहाँ है, ढूंढने जाओ आंखें कहाँ है। अरे बाप रे बाप रे बाप, हम तो पागल बन जाते। अरे भगवान आप सबसे बड़ा इंजीनियर है, सबसे बड़ा, हाँ कितना बड़ा साइंटिस्ट है भगवान। देखो फूलों का अंदर में महक देता है, फूलों का अंदर में इतना सुंदर फूल खिलता है, इतना कलर है पंछियों का, यूनो अंदर में कितना सारे कलरिंग है। अरे कितना बड़ा आर्टिस्ट है भगवान, कितना बड़ा रसिक है। तो हम लोग गाली देता भगवान बेरसिक है, क्यों हमको कष्ट मिला। हम ये नहीं समझते कि अपना कर्म किए हुए कर्म का फल भोग रहे हैं, भगवान के गाली दिया है, भगवान नहीं है बेकार। हाँ तेरा बाप है, भगवान नहीं है, हराम खोर कहीं का। आत्मना आत्मनम आत्मनि पसन, ये माने। इसका बाद में अगले श्लोक में भगवान बताया कि देखो सुखम आत्वांतिकम जत्तद बुद्धि ग्राह्यम अतिन्द्रियम व्यक्ति यत्रो न चैवायम स्थितोस चलति तत्तथा। यत्रो जिस अवस्था में अयम जोगी, अयम मतलब ये जोगी, बुद्धि ग्राह्यम बुद्धि मात्रो द्वारा ग्रहण योग्य विषय है, अतीन्द्रिय इंद्रियो अगोचर अत्यंतिक अत्यंत यत् सुखम जो सुख है तद व्यक्ति ता अनुभव करते रहते हैं। यत्रो च स्थित सन जिस अवस्था में स्थित होने का कारण तत्ततः आत्मस्वरूप से न चलती कभी भी विचलित नहीं होते। तात्पर्य ये है जिस अवस्था में पहुंचने का बाद योगी इंद्रियों का अगोचर इंद्रियों का इंद्रियों के द्वारा जो भोग किया नहीं जा सकता ऐसा जो चीज है, जिस अवस्था में योगी पहुंचने का बाद इंद्रियों के अगोचर और केवल शुद्ध बुद्धि ग्राह्यो जो अतिशय सुख आनंद अनाविल आनंद, ये योगी इस अवस्था में ये सुख आनंद अनुभव करता है। और इस अवस्था में जब पहले जो कंडीशन बताया सारे पहले वाला श्लोकों में, और ये अवस्था कंडीशन इस अवस्था स्थिति लाभ करने का बाद जिस अवस्था स्थिति लाभ करके आत्मस्वरूप जिसमें वो प्रतिष्ठित है इसे विचलित हो नहीं पाते, बिल्कुल स्थित आत्मस्वरूप में प्रतिष्ठित हो जाते हैं विचलित नहीं। और अगर ऐसा हालत हुआ तो अर्जुन जरूर समझ लेना ये जोग शब्द वाचक, जोग का लक्षण बताया, यही परफेक्ट जोग का लक्षण है। भगवान कह रहे हैं अगर ऐसा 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 लक्षण दिखाई पड़ा तो ये जोग शब्द वाचक, इसको ही जोग बोला जाएगा। दोबारा हम श्लोक को पाठ करें, ध्यान से सुनना, और किताब अगर सामने है तो ध्यान से देखना। सुखम आत्वांतिकम जत्तत बुद्धि ग्राह्यम अतिन्द्रियम व्यक्ति यत्रो न चैवायम स्थितः चलति तत्तथा। इस अवस्था में आत्मतत्व से हिलता नहीं, और भगवान बोला इसी का ही लक्षण है योग का। और आगे चलकर और सारे लक्षण के बारे में भगवान बताएंगे, क्योंकि तमाम दुनिया भर का संशय संदेह छिन्न करके तत्व विज्ञान को प्रतिष्ठा करना जरूरी है। क्योंकि बद्ध जीव के अंदर में स्वाभाविक रूप से हर वक्त क्वेश्चन डाउट सस्पिशन डाउट ऑलवेज संशय संदेह आते रहता है। तो इसीलिए 22 नंबर श्लोक में भगवान जी बताए हैं जं लब्ध्या च परम लाभम मन्नते नाधिकम तथा। जिस अवस्था में
जोगी पहुंचने का बाद ज्वंग लब्धा लब्धवा लब्धा नहीं उच्चारण है यंग लब्धवा च्वापरम लाभम मन्नते नाधिकम तथा यस्मिन स्थितो न दुखेन गुरु नापि विचलते। तात्पर्य ये है जिस जंग लब्धा जिस अवस्था प्राप्ति करने का बाद योगी अपरम लाभम अन्य कोई किसी किस्म का लाभ बिल्कुल चाहते नहीं, वो मानते ही नहीं इससे बढ़कर लाभ कुछ है। अपरम लाभम अन्य दूसरा कोई विषय का लाभ मेटेरियल लाभ ततः अधिकम न मन्नते, इससे ज्यादा कुछ लाभ है ये सोचता ही नहीं। ये यस्मिन स्थित जिस अवस्था में स्थिति होने का बाद ये सेवेंथ केस एंडिंग सप्तमी विभक्ति जस्मिन स्थित जिस अवस्था में स्थिति लाभ होने का बाद गुरुणा दुखेन ओपी महा महा दुखों का बाढ़ आ गया, बहुत दुखों सामने आया फिर भी उसको कुछ विचलित नहीं कर सका। गुरुणा दुखेन ओपी महा दुखों द्वारा ये न विचलते ये विचलित होते नहीं। आई बात समझ में, जम लब्ध्वा चापरम लाभम मन्नते न अधिकम तथा और जस्मिन स्थितो न दुखेन गुरु नापि विचलति, ये योगी का लक्षण है। जितना भी दुख है कुछ है वो हिला नहीं सके इसको, बस ध्यान देके इस बात पर ध्यान देना। जिस अवस्था योगी लाभ करने का बाद दूसरा कई लाभालाभ सुखदायक बोल के बोध करता ही नहीं इससे बढ़कर, जिस स्थिति में प्रतिष्ठित होने का बाद महा महा दुखों जिंदगी में आ जाए ये भी योगी को हिला नहीं सकता, क्योंकि वो समझ गया आत्मदर्शन जिसका खुल गया उसको दुनिया का आदमी कौन सी मुसीबत में डाल सकता है बताओ, कौन सी मुसीबत में डाल सकता है, हैं? प्रभुपाद का जिंदगी में कितना कष्ट आया, क्या किया कुछ कर सका? बामन गोस्वामी महाराज जी का जिंदगी में कितना, हम तो उतना चर्चा नहीं कर पाए, कितना कथा है, थोड़ा बहुत चर्चा की। अभी अगले आविर्भाव तिरुभाव में चर्चा होने का चांस है। अनंत ज्ञान राशि समय नहीं है, अप्रागित जगत का जो चर्चा का विषय है अनंत है इन्फिनिटी, और मेरा जीवन जिंदगी बोरा खुद्र है, थोड़ी सी समय में चले जाए दुनिया से तो क्या कर सकता। तो ये जो है ये समझना जरूरी जरूरी है। भगवान ने बताया ये जंग जंग लब्ध्वा चापरम लाभम मन्नते न अधिकम तथा यस्मिन स्थितो न दुखेन गुरु नापि विचलति, ये हो गया। अगले वाला श्लोक में भगवान कह रहे हैं कि त्वम विद्वात् दुखो संयोग वियोगम योग संगीतम स निश्चयेन युक्तव्य योगो अनिर्विन्न चेतसा। बहुत ध्यान से सुनना चाहिए बहुत, क्योंकि ये संस्कृत है उसका बाद इनर मीनिंग है, बहुत सारे महाजनों का जो भाव है ये पकड़ना है, मायावादी का भाव नहीं पकड़ना, ये भी व्याख्या करते रहते गीता का। तो इसमें ध्यान देने वाला बात है त्वं विद्वाद दुखो संयोग वियोगम योग संगीतम न स निश्चयेन युक्तव्य,
जोगो अनिर्विन्न चेतसा। और थोड़ा ध्यान दे, त्वं विद्याद दुखो संयोग वियोगम योग संगीतम स निश्चयेन जोक्तव्यो जोगो अनिर्विन्न चेतसा। त्वं मने इसी प्रकार अवस्था में, त्वं ए इसी प्रकार का अवस्था, अवस्था को ही इसी प्रकार अवस्था जो पहले पहले लक्षण बताए, त्वं इसी प्रकार अवस्था, इस अवस्था में दुखो संयोग वियोगम, माने समझ में या? आई बात समझ में? क्या बोल रहा है? दुखो संयोग वियोगम, अर्थात दुखों का जो संयोग होने वाले का जो दुखों का जो संयोग का जो चांस है इसका वियोग। समझा नहीं मेरा बात? दुखों का संयोग होने का जो चांस है इसका वियोग, दुखो संयोग का वियोग, अर्थात दुखो संयोग होने का जो चांस है इसका कट एंड थ्रो। फॉलो, दुखो संयोग वियोगम अर्थात तात्पर्य यह है कि दुखो संयोग का वियोग रूप ये जोग संगीतम, ये जोग बोला जाता है, जो विद्या है विद्वात जोगो संगीतम जोगो, ये जो जोग बोल के जो ये जो जानने के लिए जो भगवान कन्फर्मेशन किया है स्थिति ऐसा ऐसा हालत। अनिर्विन्न चित्त सा निर्वित सुन्न चित्तधारा, चित्त में दुख और सुख का स्पर्श हो जाए तो विनिर्विन्न नहीं है। कपिल मुनि जी का सामने देवाहुति माँ निवृत्त नितरम भमन असदिंद्रिय तर्शना, इस शोक का हम कभी चर्चा करेंगे काल, या नहीं तो बात देखोगे कैसा सुंदर। कपिल जी महाराज अपना पुत्र है फिर भी पुत्र भाव छोड़ दिया है, भगवान है साक्षात देवात्मा, निर्विन्न नितरम भूमान अशोदिंद्रिय तर्शनात्, बड़ा सुंदर लोक। आह, तो ये जो इधर बताया गया अनिर्विन्न चेतसा मतलब निर्वेद शून्य, इसमें कुछ निर्वेद शून्य चित्तधारा निश्चय न, निश्चय में ना विथ फुल कन्फर्मेशन विथ फुल परसिवरेंस अध्यावसाय के साथ सयोगो योक्तव्य, ऐसा योग ऐसे ही करना चाहिए, ये जो योग है ऐसे ही करना चाहिए, सयोगो योक्तव्य ये योग ऐसे ही करना चाहिए, ऐसे ही होनी चाहिए। सो त्वं विद्वात दुख संयोग वियोगम जोग संगीतम स निश्चयेन जोक्तव्यो जोगो अनिर्विन्न चेतसा। समझा? दुख संयोग वियोग वियोगम, ये जो है और ज्यादा ध्यान से सुने इस बात को, इसका बारे में कोई टीका टिप्पणी में बहुत सारे शंकराचार्य जो एक व्याख्या किया है, ये व्याख्या बहुत सारे है, लेकिन असली माने तो ये है कि दुखो संयोग वियोगम दुखई संयोगो दुख संयोग हो तेन वियोग वियोगस्तम, ये माने ठीक ही है। शंकर जब भी शंकराचार्य जी ने किया मायावादी तो ये माने खराब नहीं है, ठीक है। दुखई संयोगो दुखो संयोग तेनो वियोगस्तम, यही माने हमने भी बताया, ठीक ही है। जिसमें दुखो संयोग का वियोग बा ध्वंस है, बिल्कुल होता ही नहीं वियोग। फॉलो, ये हो गया। और निश्चय न मतलब अध्यावसाय सभी सारे ऑलमोस्ट ऑल टीकाकार एक ही विथ फुल कन्फर्मेशन फुल एनो डिटर्मिनेशन
full perseverance adhyavasaya ke dwara aur anirvinna chetasa matlab anirvinna chetasa matlab ye hatash ho gaya hopeless ho gaya aisa nahi honi chahiye anirvinna chetasa nirvinna mane oh hopeless I am hopeless oh kya hona hoga nahi hai sab bekar hai ye asambhav hai aisa nahi isliye bola ध्यान से सुनना निर्विन्न मन फेड अप अनिर्विन्न मन अनटायरिंग एफर्ट्स समझा बिल्कुल फुल फेयर यू नो विश्वास में होगा ही होगा अनिर्विन्न चेतसा है मधुसूदन सरस्वती व्याख्या किया एक किस्म का एतावत्तापि कालेन जोगो न सिद्धः किम अतः परम कष्टम इति अनुताप निर्वेद अच्छा अच्छा व्याख्या किया खराब नहीं ये ठीक बोला ठीक ही बोला अरे इतना दिन तक इतना तपस्या किया इतना कष्ट किया जो कि कुछ नहीं फल मिला वो बेकार हो जाएगा हमारा जिंदगी बेकार ऐसा नहीं होनी चाहिए हैं एतावतापि कालेन जोगो न सिद्धः किम अतः परम कष्टम इति अनुताप निर्वेदः और ए तद रहितेन चेतसा ठीक बताया ऐसा मापिक जो फ्रस्ट्रेशन ऐसा मापिक जो ब्रेकडाउन हृदय का डिटर्मिनेशन का इसका रहित होके अर्थात फुल पावर लेके नहीं होगा ही अनिर्विन्न चेतसा ये माने हुआ तात्पर्य ये है ऐसा मापिक अवस्था चित्तवृत्ति निरोध करके दुखो संयोग का वियोग होता है और दुखो वियोग भासली जोग क्यों करता है जोग इसलिए करता है कि दुख न सताए यही तो काम है दुख को स्पर्शना है हृदय का इसीलिए जो करता है जो कमाने यही दुखो वियोगी जोग जोग शब्द वाच्य और ये जो जोग निर्वेद सुनो अध्यावसाय के साथ फूल अध्यावसाय के साथ होनी चाहिए ये माने हैं और अगले श्लोक में भगवान बताया जल्दीबाजी मत करो जल्दबाजी मत करो जल्दबाजी करोगे तो तुम्हारा ब्रेन आउट ऑफ ऑर्डर हो जाएगा ध्यान देने वाला बात है इसीलिए प्रभुपाद जी अक्सर ये बात बताते थे अक्सर प्रभुपाद जी भगवान का ये बात भागवत से नॉन निर्विन्नो नातिशक्त भक्ति योग अस्वसित ये तो भक्ति योग के बारे में बताए और यहाँ भी ये एप्लीकेबल है ज्यादातर शरीर के ऊपर टॉर्चर करने जाओ तो अंतिम में सक्सेस तो नहीं मिलेगी और आप पखंडी बन जाओगे हार्टलेस इसीलिए प्रबोधानंद सरस्वती बाद भी बहुत सुंदर बताया कई बार हम चर्चा कर चुके पहले कई बार चर्चा कर चुके जोर जबरदस्ती नहीं करना जोर जबरदस्ती करने से ब्रेन आउट ऑफ क्योंकि अभी बद्ध अवस्था में है पेन एंड प्लेजर का बाहर चले जाए भगवान के भक्ति के द्वारा आनंद अनुभूति तब तो दुख नहीं है लेकिन बाकी समय बद्ध जीव का जो अवस्था है अभी चेष्टा में है बहुत ऊंचा भी उठा है फिर भी अभी भी बंधन पूरा नहीं तोड़ा गया टूटा नहीं इस अवस्था में बहुत मुश्किल इसलिए भगवान बताए जे शनै शनैरुपरमेत बुद्ध्या धीति गृहीतया आत्मो संस्थम मनः कृत्वा न किंचिन्नपि चिन्तयेत् हेलो क्या बोला यह बोला शनै शनै वीर वेरी वेरी स्लोली होले होले जल्दी करो तो मुश्किल हो जाएगी वो ऐसा विकृत हो जाएगा ब्रेन आउट बहुत सारे जोगी तपस्वी का और ज्ञान का वो आउट ऑफ ऑर्डर हो गया ब्रेन ये कर नहीं पाए प्रॉपर वे तो विकृत हो गया
brain. So sanai sanai, very gradually, softly. Sanai sanai ruparamet. Aisa nahi ki, bisa aise chutkara chahiye bolke ekdum kaat diya. Bahut sare ghatna hai. अरे समाज में इतना सारे बेकार अवस्था पैदा हो गया, किसी को पता नहीं चलता, किसी को पता है असली चीज कौन है और कौन बताएगा. तमाम माया देवी अपना मार्केट खोल के रखे, कोई बरसाने में जाए, कोई वृंदावन में इधर उधर. अरे महाराज माला मलाई खाया, हरिकथा सुना, बहुत सुना, माला कुल्फी मलाई खाया, कॉफी खाया, वो बिहारी जी दर्शन हुआ, बस हो गया, वृंदावन दर्शन कर गया है. ठीक ही, तो हम तो बेवकूफ भी है, आप तो वृंदावन दर्शन करके आए हो. ऐसा ही हालत है, किसी को पता नहीं चलता ये एग्जैक्ट थिंग क्या है. जो गौरीमठ देना चाहना, ये इतना अनमोल चीज है कि हम पागल बन जाते. कहां तक चिल्लाए कुत्ता का मापी, कौन समझेगा, उल्टा समझता है. सच्चा बोलने जो उल्टा समझता है, दुश्मनी करता है. क्या करूं हैं, क्या करें, ऐसा ही हालत है. तमाम दुनिया में चल रहा है माया देवी का हरिकथा चल रहा है, माया देवी का द्वारा प्रेरित होके हरिकथा चल, ये वास्तव हरिकथा नहीं है, चल रहा है. और सारे आदमी दौड़ रहे हैं, दे कैन मेक फुल ऑफ यू वेरी इजिली. ऐसे ही चल रहा है, बरसाना में चल रहा है. इसलिए बार बार हम कहते रहते हैं, प्रभुपाद का ये बात है, हरि कथा हरि भजन का नाम पे जो व्यक्ति आम आदमियों को भड़काता है, ये लोगों से हैं वंचित होना ही मेरा तकदीर है, इसीलिए वंचित हो रहा. बरसाना में आए चिल्लाते रहता है, हम नाम नहीं करेंगे किसी का, तो दोष नहीं है किसी का, सब माया देवी का खेल है. किसको दोष, किसको दोष देने जाए, माया देवी का ही खेल है. चलो, एक लड़का है नौजवान, बहुत काम है अंदर में, और वहां भर्ती कर दिया. नौजवान लड़की भी है, वहां भी है, उसको लड़का लो बस भजन कर रहा है. और बाबा ने सिखा दिया, काम को जय प्राप्त करना है, नहीं तो राधा रानी का चरण नहीं मिलने वाला. अरे उस राधा रानी तो चाहिए, चाहे किसी भी मार्केट में जाओ, राधा रानी चाहिए हम. ऐसा छागल बुद्धि है बाबा भी, वैसे ही तिलक मला कुछ नहीं, चलो बस. एक आदमी ने काम जय करने के लिए अपना लिंगों को काट के फेंक दिया. आय राम राम राम, एकदम खून खून. किसी ने देख लिया, हाय राम, उसको उठा के तुरंत लेके गया हॉस्पिटल में. और किसी भी हालत से भगवान का शुक्र है मरा नहीं. अगर ऐसा बुद्धि अगर दे तो कहां जाए हम लोग. ये संत महात्मा लोग है जिसका ऊपर हम लोग भरोसा रखते हैं, ये अगर उल्टा रास्ता दिखाए हाँ, और हम कहां जाए. ये लोगों पर पूरा भरोसा रखते हैं कि पिता माता भी बराबर नहीं है, अनंत काल में पिता माता मिला है. आप पापा जी ने बोला एक साधु गुरु वैष्णव वास्तव एक कभी भी धोखा नहीं दे सकता है. इसीलिए पोपात बोले कि एकमात्र परम गुरु वैष्णव को विश्वास कर सकते, कोई देवता को भी विश्वास करो मत, कभी भी चित कर सकता है. कहां तक हम कहे, हाय हाय हाय. बाबा ने उसको गोपी बनाना चाहा इसी जन्म में और लिंगो फिंगो काट के फेंक दिया. हाय हाय, हम सुनने का बाद हम तो पागल हो गया. हाय हाय, ऐसा बुद्धि है, पखंडी है. हाय हाय हाय, ऐसा है. बिहार बन में जो एक बाबा है वो अभी ऐसा ही है, किंग लिंग काट के फेंक दिया, वो अभी भी है. अब मर गया कि नहीं पता नहीं, मां 3-4 साल से 84 नहीं लगाना, समय नहीं होता, 4-5 साल हो गया, क्या करे. सच्चा रास्ता कोई नहीं दिखा रहा है, सच्चा रास्ता कोई नहीं दिखा रहा है, सब उल्टा चल रहा है, क्या करे. किस किस को बोलते फिरे कुत्ता का मापी, सब गुस्सा हो जाएगा हैं. सब कोरोना माया, एक ही एक हम ही है, हमारा कोई मर्सी नहीं है, हम मर्सीलेस हैं. कृपालु दयालु सब भर्ती है दुनिया में, जाओ
जाओ, जितना दिन तक चिल्लाने का है ठाकुर जी समर्थ दे चिल्लाएगा, भाती जाके बैठ जाएंगे, छोड़ देंगे शरीर, मर मरने जा, क्या करे। हाय भगवान, इसीलिए बोला प्रबोधानंद स्वरम काल चचक, अभी समय नहीं है, बहुत समय चल रहा है, भाग रहा है जल्दी। सनई सनई रूपरमेद बुद्ध्या धृति गृहतया आत्मसंस्थम मन कृत्वा न किंचिन न पिचिंतयेत। समझा, पहले वाला संकल्पो प्रभवानो कामांस त्यक्त्या सर्वान अशेषतः मनसैवेन्द्रिय ग्रामम विनियम्य समन्ततः, और उसका बात बताया, दोनों श्लोक एक साथ चर्चा होनी चाहिए, एक ही लिंक इंटरलिंक है। जैसे काल बताया था ना, जो अनंत देव का कृपा कैसे मिले, उधर एक तो शब्द आया निर्वलिकम, सर्वात्मनाश्रित पदम निर्वलिकम, ये दोनों में इंटरलिंक है। अगर सर्वात्मनाश्रित पद नहीं हो पाओगे, कभी भी आप निष्कपट हो नहीं पाओ, और निष्कपट अगर हो पाए तो सर्वात्मनाश्रित पद अपने आप हो जाता। तो दोनों देखने में अलग सा शब्द विन्यास है, लेकिन ऑलमोस्ट सेम, ऑलमोस्ट एक ही माने हैं, सर्वात्मनाश्रित पदम यदि निर्वलिकम, आज यदि निर्वलिकम है तब ही आपका हो जाएगा सर्वात्मा सिद्ध। तो ये जो संकल्प भगवानो कामम त्यक्त्वा सर्वान अशेषतः मनसैव इंद्रिय ग्रामम नियम समन्ततः शनै शनै रूपरमेत बुद्ध्वा, शनै शनै रूपरमेत बुद्ध्वा धृति गृहतया आत्मसंस्थम मन कृत्वा न किंचिन नपि चिंतयेत। संकल्प भगवानो अर्थात संकल्प जातो, संकल्पों का प्रभाव है, कुछ जन्म देता है, कंसेप्शन ए संकल्प जातो। धैतो विषयान पुंस संगस्ते सुबह बोला ना, ये संकल्प विकल्पात्मक मन, जब तक हमारा मन संकल्प विकल्पात्मक रहे तब तक कोई छुट्टी नहीं है। जब तक हमारा ये मन है संकल्प विकल्पात्मक, ये मन रहेगा तब हमारा छुटकारा नहीं है बंधन से, ये पक्का समझ लेना। संकल्पो प्रभवानो संकल्प यातो सर्वान कामनो, सर्व प्रकार का कामना वासना, समस्त कामना अशेषतः त्यक्त्वा, निशेष रूप में पूरा एकदम झाड़ू लगा के फेंक दो। मनसा एव, मन के द्वारा ही इंद्रिय ग्राम, इंद्रिय समूह को ऐसा स्थिति में मन पहुंचा कि ये मन के द्वारा इंद्रिय समूह को समंततः समस्त विषय से विनियम रेगुलेट करके, निवृत्त करके, प्रोत्साहित हो, प्रत्याहार। योग में एक बात है, हम चर्चा करेंगे बाद में, हम पूरो तमाम दुनिया से निर्णूट सुंदर एकदम, ये जो विनियम रेगुलेट करके अर्थात विषय से प्रत्याहार करना, प्राणायाम में प्रत्याहार बोल के चीज है, जब विषय में मन दौड़ रहा है इससे उपरतो, मन को हटा के लाओ। और भक्ति योग में ये बड़ा इजी है, लेकिन ये जो योग फोक हमको बोलने का दरकार है, क्योंकि भगवान ने एक एक अधिकारी व्यक्ति के लिए बताया, तो हमको भी बोलना जरूरी है। लेकिन भक्ति योग में मन को कंट्रोल करना बड़ी इजी है। मनो एव मनस्वानम करुण बंधनम अक्षयो, पहले ही बताया बहुत बार। तो ये रेगुलेटेड करके इंद्रिय समन्ततः समस्त विषयों से
विनियमन निवृत्त करके रेगुलेट करके धृति गृहत्वया बुद्ध्या, धृति मतलब धैर्य पेशेंसी, ये बिल्कुल चंचल है मन, फिर की धृति गृहत्वया बुद्ध्या धैर्य युक्तो बुद्धि के द्वारा धीरे धीरे शनै शनै धीरे धीरे, जल्दीबाजी मत करो क्योंकि जल्दीबाजी करने तो विकृत हो जाएगा, ऊपर अमित विषय से छुट्टी ले लो, ऊपर अमित विषय से विरति अर्थात उपरति अभ्यास ऐसे करो, और उसके इसी ऐसी प्रकार से मन आत्मस्थम कृत्वा, इसी समय इसी अवस्था में मन आत्मस्थम, मन के मन को बहिर्वृत्ति नहीं है, अंतर्वृत्ति है, मन को आत्मा में स्थापन करो और किंचित अपि न चिंत है, बिल्कुल भागने नहीं देना मन को, किंचित अपि न चिंत, कुछ कुछ चिंता नहीं करता है। तात्पर्य ये है संकल्प जातो कामना वासना समूह को व्यासन को विशेष रूप से त्याग करके मन के द्वारा चक्षुर आदि कर्ण आदि इंद्रिय समूह को विषय व्यापारों से विषय का ओर से धीरे धीरे निवृत्त रेगुलेट करके हटा के निवृत्त करके पूरा धैर्य के साथ धैर्य युक्त होके धैर्य युक्त बुद्धि के द्वारा मन धीरे धीरे निरुद्ध कर लो, मन का गति निश्चल कर दो, इसी अवस्था में निरुद्ध मन को आत्मा में स्थापन करो, नहीं तो करके आत्माकार विशिष्ट करिया और कुछ चिंता बाकी नहीं रह जाएगा, पूरा खाली हो, समझा। संकल्प और कामना ये जो बातें हैं दो शब्दों है, पहले वाला देखो 24 नंबर में बताना, संकल्पो भोवानो कामांस त्यक्त्या सर्वान अशेषतः मनसैवेन्द्रिय ग्रामम विनियम्य असमंततः शनै शनै रूपरमित बुद्ध्या धीति गृहतया आत्मसंस्थम मनः कृत्वा न किंचित ओपि चिंतयेत, ये बताया ना। इसमें पहले जो 24 नंबर में ये संकल्प और कामना ये दोनों आया है, संकल्प भोवानो कामानो, संकल्प यातो कामना समूह, समझा। संकल्पों और कामना का अंदर में एक सूक्ष्म व्यवधान है, बहुत फाइन कार्यतः वस्तुतः बात एक ही, जैसे हमने पहले बताया ना सर्वात्मना आश्रित पदम ज्योति निर्वलिकम, देखने में दो शब्द है, सर्वात्मना आश्रित पदम जब तक नहीं हो पाओगे निर्वलिक निष्कपट नहीं हो पाए, और जब निष्कपट हो पाओगे सर्वनाथ सर्वात्मना आश्रित पदम खुद ही हो जाएगा। कार्यतः वस्तुतः ये दो बात एक ही है, फिर भी पार्थक्य है, सर्वतः संकल्प हो और कामना का अंदर में एक सूक्ष्म व्यवधान है। शास्त्र में संकल्प को बोला गया शोभनाध्यास, शोभन अध्यास, ये व्याकरण का बातें हैं, आम आदमी को पता नहीं चलेगा। शास्त्र में संकल्प को शोभनाभ्यास, शोभन अभ्यास अध्यास, संकल्प को बोला गया शोभनाभ्यास, शोभनाध्यास अध्यास, शोभनाध्यास मतलब संकल्प हो शोभनाध्यास, जो सुंदर नहीं है, हम एक ही चीज जानता है सत्यम शिवम सुंदर, जो सत्य है वो शिव है वो सुंदर है, अर्थात भगवान के बारे में, शिव ठाकुर के बारे में नहीं बताया, भगवान सत्य है, शिव मतलब मंगल स्वरूप है और सुंदर भी है, तो ये जो है, लेकिन हमारा अंदर में जो
satsankalpo satsankalpo na sorry sankalpo akamana satsankalpo to acha hai bhajan karne ka icha hai lekin ye jo yahan jo parthakya hai vyavadhan hai ये संकल्प और कामना ये दोनों में पार्थक्य है। संकल्प के बारे में ये बताया जो सत्य है परम सत्य वस्तु वही शिव है मंगलमय है वही सुंदर है वो श्याम सुंदर भगवान एक ही वस्तु है। लेकिन आदमी जीवात्मा जो माया का चक्कर में रहते हुए जो संकल्प विकल्प करता है संकल्प करता है जो अच्छा नहीं है जो बिल्कुल सुंदर नहीं है उसको सुंदर बल्कि जो फैमी है इसका नाम है संकल्प। समझा सत्संकल्प को बात छोड़ो सत्संकल्प अलग है हम गोवर्धन का परिक्रमा करेंगे ठाकुर जी का सेवा करेंगे वो भी अपना स्वार्थ कुछ नहीं है, है? ये सत्संकल्प अलग है जिसमें हम भजन करेंगे 1,00,000 नाम लेंगे रोज ये सत्संकल्प इसके बूढ़ा नहीं है। लेकिन संकल्प लेने का पहले पहले अपना कितना क्षमता है ये देख लेना नहीं तो संकल्प करोगे और फिर ब्रेक तोड़ोगे अरे संभव ना आज छोड़ दो 1,00,000 नहीं नहीं हुआ इतना सेवा है क्या करे तो हो गया छूट गया। तो संकल्प करने का सत्संकल्प हो अगर कोई सत्संकल्प करना चाहे तो उसमें ही अपना कितना पावर है कहाँ तक स्थिति है एट प्रेजेंट जीवात्मा जो है वो विचार कर उसको स्थिति कैसा है ये होनी चाहिए नहीं तो वो करेगा और फिर ब्रेक सत्संकल्प कभी ब्रेक करना उचित नहीं तो इसमें अपराध लगता है समझा। और जो कुछ भी सुंदर नहीं है बिल्कुल परफेक्शन नहीं है कुछ नहीं है इस विषय में और लगन लग गया संकल्प करके बैठा है ये कल्पना करने का लम संकल्प और ये सत्य शिव सुंदर श्याम सुंदर तो सुंदर है ही है किंतु ये रमणी जो है ये लड़की बहुत सुंदर है हमको चाहिए ऐसा करके प्रतिज्ञा बना ले बस हो गया। आत्मदेव परात्पर अखिलेश्वर भगवान श्याम सुंदर का सौंदर्य नजर में नहीं आई नजर में आया लड़की का सौंदर्य जो रक्त मांस का एक पिंड है जो शंकराचार्य जी ने सुंदर करके बताया कहां तक बताने जाए नारी स्तनो भरो नाभि देशम दृष्ट मांगा मोहाबेशम एतत् सर्वम है समझा। वो सब रक्त मांस का विकार है बसादि विकारम एतत् सर्वम है ना बसादि विकारम मनसि चिंतयो बारंबारम समझा एतत् सर्वम ये बसादि विकारम रक्त मांस पूंज जो है खराब रक्त है चर्बी है इसका विकार है मनसि विचिंतय बारंबारम बार बार इस बात का चिंता करो मन को हटाओ विषय से नहीं तो कभी भी भगवान नहीं मिले। नारी स्तनो भरो नाभि देशम दृष्टवा मांगा मोहाबेशम एतत् सर्वम बसादि विकारम मनसि विचिंतयो बारं बारं भजो गोविंदम भजो गोविंदम गोविंदं भजो मुरमते संप्राप्ते सन्निहिते काले नहीं नहीं रक्षति दुंक्रिय करने ऐसा करके शंकर जी ये तो अंदर में स्वयं भगवान शंकर है लेकिन बाहर में ऐसा नाटक कर रहा है वैष्णवानां यथा संभु। तो ये जो है ये
जो अच्छा वस्तु नहीं है इसमें अच्छा समय लेना, ये जो है ये संकल्प है, वो क्या करे। असत संकल्प अलग वस्तु है। इष्ट देव का श्याम सुंदर का ध्यान बंद कर दिया और ध्यान करने का वो इच्छा ही नहीं है और विषय का ध्यान करो, धाय तो विषय न पुंसाम। ये जो असुंदर घटिया वस्तु नाशवान वस्तु, इसमें जो सुंदर अच्छा है बहुत सुंदर ऐसा जो विचार अध्यास, अध्यास माने आरोप, ये संकल्प है, ये अज्ञान है। ये संकल्पों से विषय अभिलाष जन्म लेता है और ये विषय अभिलाषी काम है। सो काम संकल्प या तो समझा मेरा बात है, जैसे गीता में पहले ही बताया था ना, उधर धैर्य तो ईशान पुंस संगस्ते उपजायते संज्ञात संज्ञात काम कामात क्रोध उपजायते, ये तो लाभ सुंदर। तो ये जो अध्यास, अध्यास माने इसमें लगन लगाना, अध्यास। तो इसमें बताया शास्त्रों में संकल्प बोला गया शोभन अध्यास संकल्प, शोभनाध्यास। समझा मेरा बात। ये जो असुंदर वस्तु में सुंदर चिंतन करना अध्यास आरोप, मायावाद में जैसे आरोप है ना, आरोप किया अध्यास, ये आरोप, ये संकल्प है, ये अज्ञान है। ये संकल्प से ही विषय में अभिलाष जन्म लेता है और विषय का ओर खींचता है, ये काम है। उसको प्राप्ति करने के लिए अंदर में एक चाहत पैदा होती है, काम है। ये कामना जो है संकल्प जात, तो ठीक ही बताया भगवान, संकल्पो प्रभवानो कामांस त्यक्त्वा सर्वान अशेषतः मनसैव इन्द्रिय ग्रामम विनियम्य समन्ततः शनै शनै रूपरमेत बुद्ध्या धृति गृहतया आत्मसंस्थम मनः कृत्वा न किंचित अपि चिंतयेत। इस अवस्था में कुछ चिंता करने का हालत ही नहीं है, पूरा बंद हो जाता है, स्टॉप। Flowing of mind total comes to a standstill. अब ये जो अवस्था है धृति गृहीतया बुद्ध्या, इस बात को भी थोड़ा खुलासा होना चाहिए। धृति गृहीतया बुद्ध्या, बुद्ध्या धृति गृहीतया बुद्ध्या, धृत्वा धैर्येन गृहीत्वया धैर्येन युक्त है इत्वार्थ। ये मीनिंग जो है खराब नहीं, अच्छा है। धैर्य धृत्वा धारण करके, धैर्येन गृहीत्वया मतलब धृत्वा धैर्येन गृहीत्वया धैर्येन युक्तया इत्वार्थ। धैर्य युक्तो बुद्धि के द्वारा उपरमित मतलब उपरति मैंने स्टैंड स्टिल अवस्था में, उपरमन मैंने उपरति मतलब बंद कर देना पूरा मन का गति, उपरमेत उपरमेत मैंने विधि लिंगो, ये एक आदेश है उपरमेत, ऐसा करके प्रोसीडियर हमने जो दिखाया, भगवान कह रहे हैं कि ऐसा प्रोसीडियर जो दिखाया ऐसे करके उपरमेत उपरति अभ्यास करना जरूरी है, मन को निरत करना, ऐसे धीरे धीरे करना, ऐसा भगवान ने सिखाया। और मन जो उपरती हो जाए तो समाधि हो जाएगा, और समाधि ये तो पहले पहले भगवान ने दिखाया कैसे कैसे करना है, ध्यान मन को कंट्रोलिंग करना, फिर विषय का बिल्कुल बंद हो जाएगा, मन एकदम निरुद्ध हो जाए। तो इसमें समाधि अभ्यास कैसे कैसे करना चाहिए, वो स्टेप बाय स्टेप इसका बारे में जानकारी चाहिए। अगर कोई भक्ति योग का बारे में जाए तो इसका इतना जानकारी जरूरी है नहीं, फिर ऊपर पर जान लो। अगर कोई ऐसा करने जाए उसको जानकारी जरूरी है,
समाधि अभ्यास कैसे किया जाए। पहले तो पहला स्टेप तो ये है जो भगवान ने जो बताया, धीरे धीरे जो सब प्रोसीड्योर बताया, इसमें समाधि लगाना ये संभव है। और समाधि अभ्यास कैसे किया जाए और थोड़ा चर्चा करें तो पहला बात है सर्व प्रकार कामना निश्चित रूप में तय करना जरूरी। हमने ये ऑब्जेक्टिव बता रहा है क्या क्या होनी चाहिए। फर्स्ट पॉइंट। सेकंड पॉइंट है मन के द्वारा, मन का सहयोग में इंद्रियों का द्वारा जो विषय भोग का व्यवस्था होता है, ये मन के द्वारा इंद्रिय समूह को कंट्रोलिंग करके विषय से प्रत्याहरण, कंट्रोलिंग खींच के लाना, विषय को भाग रहे खींच के लाना, धीरे धीरे अभ्यास करना, प्रत्याहरण ये जरूरी है। अब योगी का जो स्थिति है चक्षु, तो जो योगी है वो आंखें खुला है अगर है जो, लेकिन वो मन जो है वो दर्शन में सहायता नहीं कर रहे। जोगों का तो, जोगों का मतलब ये नहीं आंखें फोड़ दे, जैसे हमारा बिल्ल मंगल ठाकुर ने किया, अरे ये सब दर्शन जो है ये मेरा मुसीबत का कारण, आंखें फोड़ दो, बल्कि कांटे के द्वारा दो आंखें फोड़ दिया। अब उसका बाजी असली दर्शन खुल गया ठाकुर जी का कृपा से। इतना कष्ट हुआ, इतना कष्ट हुआ, उसमें बोला ये मेरा आंखों ही बदमाश है, मार आंखों को फोड़ दो, ये कांटे के द्वारा दो आंखों फोड़ दिया। और महाराज ठाकुर जी का कृपा से दिव्य दर्शन खुल गया, कहां तक कहे। तो चक्षु के द्वारा जोगी अगर, जब जोग में जोगी जो है वो तो देख रहा है दर्शन कर, लेकिन मन ये दर्शन क्रिया का साथ उसका कोई संबंध नहीं है। और मन अगर सहयोग ना बने तो कोई भी क्रियाक्रम सक्सेसफुल नहीं हो सकता, समझा मेरा बात। मन इज द मास्टरपीस। ये तमाम 10 इंद्रियां हैं, कर्मेंद्रियो पंचो पंच ज्ञानेन्द्रियो, और तमाम शास्त्रों में मन को सबसे लीड, सबका लीडर बना गया, मन को ये लीडर बनाएगा। मनो एव मनुष्वानम कारणो बंधनो मुच्छेयो। ये जो मन है ये एकादश इंद्रियों माना गया, एकादश इंद्रियो मानो कितना पावरफुल है, सबसे बड़ा लीडर है। हैं मन उसी में सहयोग नहीं कर रहा है, हम कोई भी काम कर रहे हैं, पाठ कर रहे हैं, कोई हमारा मन सहयोग नहीं तो होगा ही नहीं। मन अगर सहयोग ना करे तमाम क्रियाक्रम बेकार हो जाएगी। मन उसमें सहयोग नहीं कर, आंखें देख रहा है तो मतलब ये देखने से भी नहीं देखना। अगर संकल्प नहीं है, कोई कोई इच्छा नहीं, कुछ नहीं है, कर्म करते हुए भी कोई फल का आकांक्षा नहीं तो करते हुए भी नहीं करूं, हमने कुछ नहीं किया, संकल्प विकल्प नहीं, कुछ नहीं है तो हम करते हुए भी फ्री है, ये बंधन से फ्री है। ऐसा माफिक तमाम इंद्रियों को कंट्रोलिंग में लाना मन के द्वारा, इंद्रिय संयम ऐसे संभव है। चक्षु को काट दे, चक्षु को फेंक दे, चक्षु को फोड़ दे तो इसमें इसका द्वारा तो संयम नहीं हुआ, क्योंकि पहले पहले जो विषय का साथ हमारा संयोग था अनंत काल से, वो तो हृदय में सताएगा। आंखों को फोड़ दे तो बेमतलब है, कोई काम नहीं है। चक्षु खराब कर दो, आंखें मूंद के रहो महाराज, लाभ क्या है, इसके द्वारा तो इंद्रिय संयम हो नहीं पाएगा। तीसरा बात है इसके बाद धृति संयुक्ता बुद्धि के द्वारा मन को भी धीरे धीरे अंतर्मुखी बनाना, मन को भी धीरे धीरे खींच के लाओ, अंतर्मुखी करो और पूरा तमाम चित्त वृत्ति को स्टॉप कर दो, निरोध लॉक कर दिया, चित्त वृत्ति बाहर में नहीं आ रहा है। क्योंकि बुद्धि जो है यही तो भालो अच्छा है कि बुरा है निश्चय करता है, डायरेक्टर है,
नित्यानित्य विचार करके मन को सतपथ में चलाना, यही तो है सात्विक बुद्धि का काम है। और भागवत में असती मती सती सती मतिम सतीम जति वासुदेवे बहुत सारे बातें हैं। अब सब विचार करके दिखाएंगे हम काल, कितना सुंदर विचार है। तो ऐसा है करके सतपथ में चलाने का वो जो बुद्धि जो है डायरेक्टर है, डायरेक्टर को डिपेंड, डायरेक्टर अगर उल्टा रास्ता में चला है तो आज उल्टा चलेगा। कोई फैक्ट्री जो है शेयर जो खरीदता है आदमी, पहले देखे डायरेक्टर कौन है, अब पिछले 10 सालों में क्या स्थिति है वो देखे। डायरेक्टर आने का बाद जैसे कलकत्ता केमिकल पूरा एकदम डूब गया था, पूरा बिक्री कर दिया उसका नेम जो कुछ भी है गुडविल सब, उसका बाद जो खरीदा है जो कंपनी उसका बाद इसका हालत आगे चला बहुत। तो ये जो विषय है बुद्धि आदमी को चलाए, डायरेक्टर है बुद्धि, अगर खराब बुद्धि है, बुद्धि खराब अगर हो गया तो बस हो गया। बुद्धियों की बुद्धि जो अच्छा है बुरा है, अरे मन का काम तो संकल्प विकल्प है ही है, लेकिन बुद्धि ने ऐसा नहीं करना, ऐसा करने से विपत्ति आएगी वो बता देगा बुद्धि। अच्छा बुरा निश्चय नित्य अनित्य विचार करके मन को सही रास्ता पे सत रास्ता पे चलाने का कोशिश करता है। इसी को सात्विकी बुद्धि, गीता में भी है भगवत में भगवान बताया। और धृति शक्ति अगर मन को बहिर्मुख जाने नहीं दे, भीतर में अंदर में धारण करके तो सात्विक धृति हो गया। और धृति संयुक्त बुद्धि के द्वारा चित्त को निरोध करना ये भी संभव है, लेकिन भक्ति युग में जैसा परफेक्ट 100% संभव है उतना हम गारंटी नहीं दे सकता, लेकिन संभव है। भक्ति युग में अगर भगवान का रूप गुण लीला परिकर वैसे सारे दम नाम का महिमा जान लिया, भगवान का रस पान लिया, प्रेम का मदिरा पान कर लिया, उसका बाद वो जो अनोखा स्थिति है इसका साथ ये बात हम कभी भी इसको तुलना नहीं करने वाले, समझा मेरा बात। ये तो हमको हमारा जरूरी है कि भगवान ऐसा बताया तो बोलना जरूरी है, ऐसा रास्ता जा सकता है आदमी। लेकिन भक्ति योग का द्वारा भक्ति योग के साथ हम किसी का तुलना ही बहुत जल्दी भगवान का भगवत का दूसरा श्लोक तीसरा श्लोक है पहला स्कंद का चर्चा करो तो आ जाएगा पूरा। कितना सुंदर विचार ऐसा करके, लेकिन जल्दीबाजी नहीं करना, धीरे धीरे करना। इस बात को खुलासा किया भगवान कि जल्दीबाजी करोगे तो हम कल दिखाएंगे कैसा नुकसान हो सकता, सत्यानाश हो सकता, विकृति हो जाएगा ब्रेन की, जोर जबरदस्ती मत करो। शनि शनि रूप रमित ऐसा विचार किया भगवान। और ये जितना तक चर्चा हुआ खूब चिंता करते रहना, विचार करते रहना। काल हम इसी जगह से सही तरीका से कोशिश करेंगे, आप लोगों का कृपा लेके, आप लोगों का भरपूर कृपा लेके हम कोशिश करेंगे। जैसे पूरा एक कॉम्प्लिकेटेड विषय हमको भी समझ में आए, हम अगर खुद नहीं समझे तो आपको कैसे समझाए, ऐसा तक आज रहे। देवर्षि भूतात्मनीनाम पितृणाम न किंकरो नायम ऋणि चराजनो सर्वात्मनाय शरणम शरण्यम गतो मुकुंदम परिहित्वकर्तम वांछकल्पतरुष्य कृपासिन्धुभ्यो पतितानं पावन वैष्णवेभ्यो नमः।